दोस्तों, वैसे तो आपने दुनिया के बहुत सारे पक्षियों को तो देखा ही होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी कौन सा है? तो दोस्तों, गोल्डन फेजेंट नाम का यह पक्षी दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी माना जाता है। इसके सुनहरे और लाल रंग के कारण इसे गोल्डन फेजेंट नाम दिया गया है और इसकी लंबाई 42 इंच के आसपास होती है। इसकी सबसे ज्यादा आबादी पहाड़ी और जंगली इलाकों में पाई जाती है। दोस्तों, यह फैक्ट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।